Hello students, today we will learn the second chapter, My Body Parts of My Green Planet book of class 1. First of all, I will read the chapter. 10 little my body parts, different parts of our body. In this we will learn functions of different body parts. 10 little fingers, 10 little toes, 2 little ears and 1 little nose, 2 little eyes that shine so bright. 1 little mouth to kiss mama good night. This is a poem related to our body. Different parts of our body. Do all of us look the same? All of us have the same body parts, yet we look different. Each part of our body has different name. Our face has many parts. All of us should keep our body neat and clean. This is the part of body here. Names of different parts of body are written. Hair, head, ear, eye, nose, mouth, hand, neck, arm, fingers, leg and foot. Brain is the control center of our body. Functions of different body parts. Arms and legs. We have two arms and two legs. Each hand has five fingers. We use our hands to hold things, write and draw, pick things and brush. We have two legs and two feet. Each leg has one foot. Each foot has five toes. Leg help us to stand, walk, run, kick. We all have the same body parts, but we look different. Some of us are tall and some are short. Some of us have curly hairs and some have straight. Some of us have black eyes and some have brown. Here is the points to remember. Our body has many parts. We use our hands to write, pick things, brush and eat. We use our legs to walk, run and kick. Now, I will explain this chapter in Hindi. EVS का second chapter है, My Body Parts, यानि मेरे शरीर के अंग. हमारे शरीर के अंग अलग-अलग होते हैं और वो अलग-अलग काम भी करते हैं. Different parts of our body. इसमें हम अपने body के, शरीर के different, यानि अलग-अलग अंगों के बारे में पढ़ेंगे और functions, उनके क्या काम होते हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे. इसमें एक poem लिखा हुआ है. 10 little finger, 10 little toes, 2 little ears and 1 little nose, 2 little eyes that shine so bright, 1 little mouth to kiss mama good night. ये एक poem है बच्चों, जिसमें 10 उंगलियां हैं, 10 छोटी-छोटी उंगलियां हैं, 2 कान हैं, 1 छोटा नाक है, 2 छोटे आंख हैं, जो कि बहुत ही bright है, बहुत चमकीले हैं, और 1 छोटा mouth है जिससे हम लोग मम्मा को good night kiss करते हैं. ये poem है बच्चों को याद करने के लिए, आप लोग इसको याद करिएगा. उसके बाद है different parts of our body, यानी हमारे शरीर के अलग-अलग भाग. Do all of us look the same? क्या हम लोग सब एक जैसे दिखते हैं? नहीं. All of us have the same body parts, yet we look different. हमारे सबके शरीर के same parts हैं. सबका हाथ, पैर, मुंह, आँख है, लेकिन तब भी हम लोग अलग-अलग दिखते हैं. Each part body has different name. सारे शरीर के अलग-अलग का अलग-अलग नाम होता है. हमारे चेहरे का बहुत ही भाग है. All of us should keep our body neat and clean. हमें अपने शरीर को साफ सुथरा रखना चाहिए. यहाँ पे आप देखिए, hair माने बाल, ear means eye कान, nose मतलब नाक, hand means हाथ, head means सर, eye means आँख, mouth means मुंह, neck मतलब गला, arm मतलब बाजू, finger मतलब उंगली, leg मतलब पैर, foot मतलब पैर का तालू. ये आपको body parts हैं जो याद करने पड़ेंगे. Special में दिया है, brain is the control center of the body. Brain जो है हमारे शरीर का control center है. Functions of different body parts, यानि अलग-अलग शरीर के भागों का अलग-अलग काम. Arms and leg. Arms मतलब बाजू, legs मतलब पैर. यहाँ हम दो चीजों के functions, यानि उनके काम के बारे में पढ़ेंगे. We have two arms and two legs. हमारे दो बाजू और दो पैर हैं. Each hand has five fingers. हर हाथ का पांच उंगलियाँ हैं. We use our hands to, हम अपने हाथ से क्या-क्या करते हैं? Hold things, write and draw, pick things, brush. किसी चीज को पकड़ते हैं, कुछ लिखते और बनाते हैं, सामान को उठाते हैं और ब्रश करते हैं. हमारे हाथ की फोटो बनी है यहाँ, देखिए हमारे हाथ के क्या-क्या पार्ट्स हैं. आर्म्स हैं, ठीक है, फिंगर्स हैं, एल्बो है, रिस्ट है. आर्म मतलब बाजू, फिंगर मतलब उंगली, एल्बो मतलब कोहनी, रिस्ट मतलब कलाई. ये आप सबको याद रहना है. वी हैव टू लेग्स एंड टू फीट. ईच लेग हैज वन फुट, ईच फुट हैज फाइव टोज. लेग हेल्प अस टू, हम लोगों के पास दो पैर है और दो तालू पंजे हैं. Each leg has one foot. एक पैर का एक ही पंजा होता है.
ईच फुट हैज़ 5 टोज और एक पैर में 5 उंगलियाँ होती हैं. लेग हेल्प अस टू स्टैंड वॉक रन किक. पैर से हमें क्या क्या काम होता है, खड़े होते हैं, चलते हैं, दौड़ते हैं और किक मारते हैं. वी ऑल हैव सेम बॉडी पार्ट्स बट वी लुक डिफरेंट. सम ऑफ ऑल आर टॉल एंड शॉर्ट, सम आर कर्ली हेयर, सम आर स्ट्रेट, सम आर ब्लैक आइज एंड हैव ब्राउन. हम सबका एक ही बॉडी पार्ट है, सबके आँख कान नाक होते हैं, लेकिन फिर भी हम सब अलग अलग दिखते हैं और कुछ लंबे होते हैं, कुछ छोटे होते हैं. किसी के बाल सीधे होते हैं, किसी के बाल कर्ली होते हैं. सम ऑफ द हैव ब्लैक आइज एंड सम हैव ब्राउन. किसी के काले आँख होते हैं, किसी के ब्राउन आइज होते हैं. यहाँ पॉइंट्स टू रिमेंबर दिया हुआ है, वो आपको याद करना है. अवर बॉडी हैज़ मैनी पार्ट्स. हमारे शरीर के बहुत से अंग होते हैं. वी यूज़ अवर हैंड्स टू राइट, पिक थिंग्स, ब्रश एंड ईट. हम अपने हाथों का इस्तेमाल सामान उठाने, लिखने, ब्रश करने और खाने में करते हैं. वी यूज़ अवर लेग्स टू वॉक, रन एंड किक. हम अपने पैरों का इस्तेमाल दौड़ने, चलने और किक मारने में करते हैं. फैक्ट कॉर्नर मतलब स्पेशल चीज़ें. अवर बॉडी इज कवर्ड विथ स्किन. हमारा शरीर स्किन से ढका हुआ है. ऑल फिंगर हैव देयर स्पेशल नेम. पाँच उंगलियाँ हाथ में होती हैं, पाँचों के अलग अलग नाम होते हैं. बड़े क्लास में आप इनके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे. इसके एक्सरसाइज इसके साथ है.